तो अभी तक हम सभी को लगता था कि डायनासोर बड़े डेंजर होते हैं, वो होते भी डेंजर हैं लेकिन आज देख के ऐसा लगा नहीं। तो अभी मैं एक वीडियो आपको प्ले करके दिखाती हूँ जिसमें आप देख पाओगे कि डायनासोर कैसा दिखता है। एक्चुअली वो दिखता खतरनाक है, लेकिन जब उसने बोलना शुरू किया तो मुझे ऐसा लगा कि अभी तक हम लोगों ने देखा होगा कि हम लोगों के गले कैसे ख़राब होते हैं, पर अभी आप देखोगे कि डायनासोर के भी गले ख़राब होते हैं। तो अभी आप देख सकते हो नेक्स्ट वीडियो में। आँखें देखो उसकी